अगर तुम भी कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट है इधर उधर ढूंढ रहे हो तो रुको यार, फॉलो कर लो, बताता हूँ। देखो बिना साउंड इफेक्ट के वीडियो से वैसा ही लगता है जैसे बिना नमक का खाना। ये लो एक ऐसा वेबसाइट है जिसमें आपको बहुत टाइप के साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। गूगल पे सर्च करना है आपको BBC साउंड इफेक्ट, आपके सामने आ जाए। बस आपको सुनना है और डाउनलोड करना है बिल्कुल फ्री, और ना ही साइन अप करने की जरूरत है। वीडियो को शेयर कर दो और सेव भी कर लेना, नहीं तो तुम भूल जाओगे।